कैलाश मूड और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल स्टेटस कैलाश मूड। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं एक रंजीत कुमार नेम की रिंगटोन वो लेकर आया हूँ। अगर आपका नाम रंजीत कुमार है तो आप इस वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए, या फिर आपका नाम और है तो भी आप इस वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए। और मैं इस वीडियो के अंदर रंजीत कुमार नेम की रिंगटोन बनाने के बारे में सिखाऊंगा। अगर आपका नाम कुछ और है तो आप इस वीडियो को एंड तक बने रहे, आपको पता चल जाएगा आप भी अपने नाम की रिंगटोन है वो फ्री बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है। उसका नाम है काइन मास्टर, जो मैंने मेरे फ़ोन के अंदर इसको डाउनलोड है वो ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो आप भी अपने फ़ोन के अंदर इसको डाउनलोड है वो कर लें। चलो मैं काइन मास्टर सॉफ्टवेयर से रिंगटोन को बनाता हूँ। काइन मास्टर सॉफ्टवेयर को ओपन करने के बाद ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ऐसा इंटरफेस आने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर आपको 16:9, 9:16 और 1:1 इस प्रकार का साइज़ है वो देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, आपको 16:9 साइज़ है वो ले लेना है। साइज़ लेने के बाद ऐसा इंटरफेस आता है। फिर आपको ऊपर वाले मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना है। फिर एक बैकग्राउंड नाम होगा, उस पर क्लिक करना है। इनमें से कोई एक मस्त सा बैकग्राउंड है वो आपको चूज़ कर लेना है। फिर आपको इस बैकग्राउंड पर क्लिक करना है। फिर आपको इसको आगे खिसकाना है। ऊपर जो 28 सेकंड की सीमा आ जाएगी, ये देखो 28 सेकंड आ गई है, इस पर फिर राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर आपको इस दोनों अंगुलियों से इसको स्लो डाउन करके थोड़ा छोटा बना देना है। फिर आप जो बैकग्राउंड में म्यूजिक रखना चाहते हैं वो कौन सा रखेंगे, चलो मैं एक ले लेता हूँ। ऑडियो वाले ऑप्शन पर जो आपकी गैलरी में जो भी म्यूजिक होंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। सॉरी, मैं ले लेता हूँ कोई ये बैकग्राउंड म्यूजिक मस्त सा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर आपको इस पर वापस क्लिक करना है। फिर इस आवाज़ वाले ऑप्शन पर, और इसके बाद जब वो जो आप बैकग्राउंड म्यूजिक रख रहे हो उसके बाद थोड़ी धीमे रखना, ताकि सुनने में बहुत ही अच्छा लगेगा। फिर क्लिक कर देना है। फिर वापस ऑडियो वाले ऑप्शन पर जाना है। फिर आपको एक क्लिप लेनी है। गंगा आपके घर, रंजीत कुमार आपके फोन। फिर प्लस वाले, फिर इस पर क्लिक, इसकी आवाज़ है वो थोड़ी बढ़ा देनी है और इसकी सीमाएँ 2 कर देनी है और राइट में कर देना है। चलो फिर आपको इसको क्लिक करना है, थोड़ा इसको आगे कर लेना है। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको इसको क्लिक करना है। फिर 3 डॉट दिख रहा है साइड में, उस पर फिर डुप्लीकेट नाम आएगा, उस पर क्लिक क्या वो कर देना। एक ऐसी सेम फाइल और बन जाएगी। फिर आपको उसी तरह डुप्लीकेट फाइलें बना लेनी है। चलो मैं इसकी डुप्लीकेट फाइलें बना लेता हूँ। आप एंड तक वॉच कीजिए, आपको सब पता चल जाएगा। रिंगटोन बहुत अच्छी बनेगी दोस्तों। फिर आपको क्या करना है, सॉरी ये बहुत हो जाएगा। अभी मैं आपको रिंगटोन को थोड़ा आगे और खिसका लेता हूँ, क्योंकि 28 सेकंड में थोड़ा बहुत गैप रह गया, इसलिए मैं आगे खिसका रहा हूँ दोस्तों। थोड़ा आप वेट कीजिए, अभी आपको मैं सुनाता हूँ। रंजीत कुमार आपके फोन पर आपके पापा का फोन आया है, आप अपना फोन उठाइए। तो दोस्तों रिंगटोन कैसी बनी है, रिंगटोन अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। और अगर आप भी अपने नाम की रिंगटोन ऐसी बनवाना या सीखना चाहते हो तो आप मेरे वीडियो के नीचे कमेंट भी अपने नाम के साथ वो कर देना। मैं अपने आपके नाम की रिंगटोन बनाने के बारे में ज़रूर सिखाऊंगा। आप इस वीडियो में एंड तक बहुत बने रहे, इसलिए धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।